अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह पाक तमाम अहबाब पर अपनी रहमत फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, जैसा कि आज तमाम अहबाब के लिए दमा और बलगम से छुटकारा दिलवाने वाली बहुत ही दिलचस्प वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। वीडियो को समझने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप नहीं करना ताकि कोई बात बाकी न रह जाए। दमा एक ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से इंसान ख़ास कर अपनी पूरी बात बोलने से कासिर होता है और चलने फिरने से मजबूर, क्योंकि दमा इंसान को खुल कर चलने नहीं देता। ज़्यादा चलने से सांस फूल जाना और फिर खांसी का आना, बलगम की शिकायत का होना, खांसी की वजह से सर दर्द का होना, गुर्दों और फेफड़ों में दर्द होने लगता है, आँखों से पानी बहने लगता है, जो कि हर एक गुज़रते पल में तबीयत में कमज़ोरी आने लगती है। तो चलते हैं घरेलू इलाज की तरफ। उससे पहले थोड़ी सी तफसील आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि दमे के मरीज़ जो हैं उनको बलगम का बहुत बड़ा मसला होता है। वेंस में बलगम का जम जाना, और फिर जब हम चलते हैं या बात करते हैं तो हम अपनी बात पूरी नहीं कर पाते, क्योंकि हमें खुल के सांस नहीं आ रहा होता। और खुल के सांस ना आने की वजह होती है बलगम का जम जाना। सर में फिर दर्द होने लगता है जब हम ज़ोर ज़ोर से खांसते हैं, तो गुर्दों में इसकी वजह से खिंचाव हो जाता है, हमारे गुर्दे दुखने लगते हैं, जिस वजह से हमारी कमर में भी तनाव आ जाता है। फेफड़े हमारे वो पूरी वर्किंग नहीं कर रहे होते। क्यों नहीं कर रहे होते? क्योंकि उनको जो स्पेस चाहिए होती है इंसान को एनर्जी देने के लिए, ताकि सांस पूरा अगर आ जाएगा तो ही मामलात सीधे होंगे। हमारी आंखों से पानी आने लगता है, जैसा कि मतलब कि ज़्यादा खांसने से पानी आना, क्योंकि ज़ोर लगने लगता है ना। फिर हम क्या काम करते हैं, हम डॉक्टर्स के हवाले हो जाते हैं, और डॉक्टर्स हमारे साथ बहुत अच्छा सलूक करते हैं। वो हमें मतलब कि वो पक्का पक्का बेड रेस्ट पे लगा देते हैं और हमें घर में एक मेडिकल स्टोर खोलने की परमिशन दे देते हैं कि ये मेडिसिन ले जाएं, ये मेडिसिन ले जाएं। और हम लोग क्या काम करते हैं कि मेडिसिन का स्टोर बना लेते हैं, और उस स्टोर की वजह से हमारे घर में वो बीमारी कंट्रोल होने के बजाय बीमारी बढ़ती है। और ये होने की वजूहात क्या होती हैं? दमा, खांसी, बलगम ये होती है सिगरेट, और कुछ लोग हुक्के के शौकीन होते हैं। ये पुरानी एक रस्म व रिवाज के मुताबिक वो हुक्का इस्तेमाल करते हैं, सिगरेट बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इनकी वजह से हमारे अंदर जो है ना वो बलगम का जमा होना, गुर्दों फेफड़ों में बहुत सारा धुएं के जो असरात हैं उनका बैठ जाना। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए चलते हैं अपने इलाज की तरफ। घरेलू आसान इलाज। आपने लेनी है 5 अदद अंजीर। आधा किलो पानी लें, किसी बर्तन में डालें, और अंजीर जो है वो 5 अदद उसमें डाल के रख दें। आधा किलो पानी जो है ना उसे इतना बॉयल करें कि वो 1 कप पानी बाकी रह जाना चाहिए। तो फिर आपने करना क्या है कि अंजीर निकाल के खा लेनी है, और जो पानी होगा उसे पी लेना। तो इंशाल्लाह अज़्ज़ा व जल आप जो हैं वो बहुत ही जल्दी बलगम और दमे से जान छुड़वा लेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे इंफॉर्मेटिव चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल आइकन के बटन पर प्रेस कीजिएगा, और अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।